जानते हैं कि दुनिया में हर साल 26 जून के लिए अंतर्राष्ट्रीय मादक द्रव्य निषेध यानी नशा मुक्ति निवारण दिवस डे अगेंस्ट ड्रग अब्यूज मनाया जाता है। दुनिया में ज्यादा से ज्यादा लोगों को नशे की लत यानी ड्रग एडिक्शन और इससे होने वाली मौत से बचाना इसका मुख्य मकसद है। इस साल का यह 2022 का विषय है स्वास्थ्य और मानवीय संकटों में मादक द्रव्य चुनौतियों का समाधान एड्रेसिंग ड्रग चैलेंजेस इन हेल्थ एंड ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस। ആരോഗ്യത്തിലേക്കും മാനുഷിക പ്രതിസന്ധികളിലേക്കും മയക്കുമരുന്ന് വെല്ലുവിളികളെ അഭിസംബോധന ചെയ്യുക ഇതാണ് ഈ വർഷത്തെ തീം എന്ന് പറയുന്നത്. നശീല പദാർത്ഥവും ഉപയോഗം പ്രതിദിന വൃത്തി ജാരീ യുവ പീഡി നശേക സ്യാത ശിക്കാർ ആജക യുവ പീഡി നശേക്കോ അപ്പനി ശാൻ സമസ്തെ तंबाकू, गुटखा, बीड़ी, सिगरेट, हेरोइन, कोकेन आदि का उपयोग करते हैं और विभिन्न प्रकार के नशीले पदार्थ हमारे बाजार में बहुत ही सुलभ भी है और विभिन्न कार्यक्रमों में या फंक्शन में युवा ये सब को सबका उपयोग करते हैं। पल കാര്യങ്ങളാണ് അത് പല ന്യായീകരണങ്ങളൊക്കെ പറയും ആഘോഷവേളകളെ ആനന്ദകരമാക്കാൻ ചിലപ്പോൾ ടെൻഷൻ ഫ്രീ ആകാൻ അതുപോലെ സങ്കടം വരുമ്പോൾ അതിൽ നിന്നൊക്കെ ഒരു മോചനം കിട്ടാൻ ഇതിന് പല പല പിന്നെ കൂട്ടൊക്കെ കൂടി കൂട്ടുകാരൊക്കെ കൂടി ആഘോഷിക്കാൻ ഇങ്ങനെ പല പല കാരണങ്ങളാണ് നമ്മൾ പറയുന്നത് ഈ ഡ്രഗ് ഉപയോഗിക്കാൻ അതുപോലെ തന്നെ പെട്ടെന്ന് ഒരു ദിവസം അതിലേക്ക് എടുത്തു ചാടുകയല്ല യുവാക്കളെ ഈ കാര്യത്തിലേക്ക് കൊണ്ടുപോകുന്നത് ഈ മോശം ഹാബിറ്റിലേക്ക് കൊണ്ടുപോകുന്നത് ഒന്ന് നോക്കടാ ഇല്ലേ അല്ലെങ്കിൽ നീ കൂടെ വാ ഇത് അങ്ങനെ കുഴപ്പമൊന്നുമില്ല ഒരു പ്രാവശ്യം കഴിച്ചു നോക്ക് പ്രശ്നമില്ല എന്നൊക്കെ പറഞ്ഞ് നമ്മളെ ആ വലയിലേക്ക് ആക്കും. പിന്നെ അതിൽ നിന്ന് ഒരു മുക്തി എന്ന് പറയുന്നത് ഇറ്റ് ഈസ് ഇംപോസിബിൾ. അതുപോലെ തന്നെ നമ്മൾ നോക്കുമ്പോൾ ഇന്ന് പേപ്പറിലൊക്കെ അല്ലെ മീഡിയ അല്ലെങ്കിൽ ന്യൂസ് പേപ്പറിലൊക്കെ നമുക്ക് എപ്പോഴും കാണാം ഏറ്റവും കൂടുതൽ ഇതിന് അഡിക്റ്റ് ആകുന്നത് അല്ലെങ്കിൽ ഇതിന്റെ കാരിയേഴ്സ് ആകുന്നത് ആരാണ് യുവാക്കളാണ് അല്ലെ. പേപ്പറിലൊക്കെ ഫോട്ടോസ് ഒക്കെ നമ്മൾ എപ്പോഴും കാണാറുണ്ട് അല്ലെ. യുവാക്കളോ മണിക്കൂർ പരിമാണത്തില് അറസ്റ്റിലായി പിടിക്കപ്പെട്ടു അങ്ങനെയൊക്കെ നമ്മൾ വായിക്കാറുണ്ട്. അപ്പോൾ ഏറ്റവും വലിയൊരു പ്രശ്നം എന്ന് വെച്ചാൽ നമുക്കറിയാം എന്താ നമ്മുടെ ഒരുപാട് ദോഷഫലങ്ങൾ ആഫ്റ്റർ ഇഫക്റ്റ് അല്ലെങ്കിൽ പരിണാമം എന്ന് പറയുന്നത് ഭയങ്കരമാണെന്ന് നമുക്കറിയാം അല്ലെ. അതുപോലെ കുട്ടികൾ മാത്രമല്ല മുതിർന്നവരും ഒക്കെ ഉണ്ട് ഒരുപാട് പ്രശ്നങ്ങൾ ഇതുകൊണ്ട് സൊസൈറ്റിക്ക് ഉണ്ടാകുന്നുണ്ട്. തീർച്ചയായും നമ്മൾ അതിൻ്റെ വലയിൽ പെട്ടു പോകാതെ അതിൽ നിന്നൊക്കെ രക്ഷപ്പെട്ട് വരിക എന്ന് പറയുന്നത് നമ്മൾക്ക് വളരെ അത്യാവശ്യമുള്ളൊരു കാര്യമാണ്. അത് അതുപോലെ നമുക്കറിയാം ഒരു ചെറിയ നേരത്തേക്കാണ് അല്ലെ. അപ്പോൾ ഇതിൻ്റെ തുടക്കം എങ്ങനെയാ കുറിച്ച് സമയകേലിയെ മസ്തി അല്ലെ. നമുക്ക് നമ്മുടെ ഒരു ഇൻടോക്സിക്കേറ്റഡ് അവസ്ഥയിലേക്ക് എല്ലാം മാറ്റുന്ന എന്തൊക്കെ നമ്മൾ കഴിക്കാത്തതുകൊണ്ട് നമുക്കറിയില്ല അതിൻ്റെ എന്താണെന്ന് പക്ഷെ നമ്മൾ പറഞ്ഞു കഴിഞ്ഞിട്ടില്ല അങ്ങനെയൊക്കെയാണ് അല്ലെ. വേറൊരു ലോകത്തായിരിക്കും നമ്മുടെ എല്ലാ മക്കളും അങ്ങനെയൊക്കെയാണ് പറയുന്നത്. അപ്പൊ നമുക്കറിയില്ല നമ്മൾ ആരും പരീക്ഷിച്ചു നോക്കൊന്നും വേണ്ടാത്തതെന്ന് വിചാരിച്ചത് സമയകേലിയെ മസ്തി ദേനേവാലി നശീല ദ്രവ്യവും ഒക്കെ നിരന്തർ സേവനസെ കണ്ടിന്യൂസ് ആയിട്ട് നമ്മളത് ഉപയോഗിക്കുന്ന മനുഷ്യക്ക തന്മ നമ്മുടെ ശരീരവും മനസ്സും നിഷ്ക്രിയ ഔഷധത്തിൽ പോകാത്തേനെ ദൃഷ്ടി കമസോർ പോകാത്തേനെ അപച്ചാൻ ശക്തി മന്ദ പറ്റാത്തേനെ സതി ഔർ ജലത്ത പർക്ക് ഭൂൽ ജാത്താ ഹൈ അപ്പനെ ജീവൻ്റെ മഹാൻ ലക്ഷ്യവും ഭൂൽ കർ അതപ്പതൻ കി ഓർ ജാത്തേനെ ഹൃദയം ഔർ പേപ്പടവും പർ പേപ്പടാണെന്ന് എന്താ ലങ്സ് हृदय और पेपरों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है और घर में अशांति का वातावरण पाई जाता है अल्ले प्रतीक्षण नाम कुटे वरुद वीटल അശാന്ത അല്ലെങ്കിൽ ഒരു സമാധാനമില്ലാത്ത ഒരു അന്തരീക്ഷം ഒരു പെട്ടെന്ന് ദേഷ്യപ്പെടും സ്നേഹമില്ലാതെയൊക്കെ മറ്റുള്ളവരോട് പെരുമാറും അല്ലെ പൈസയ്ക്കൊക്കെ വേണ്ടിയിട്ട് മോഷണം അങ്ങനത്തെ കാര്യങ്ങളൊക്കെ നടക്കും. അപ്പോൾ ഇത്
इन्हें दुख से ऊपर झगड़ा करता है, अपशब्द बोलते हैं, नींद नहीं आता है, याद रखने की क्षमता कम होता है, तो ये सब इसका दुष्परिणाम है। नाम इन नम्बर इन आरेंगे अब अभी बहुत सारे बच्चे इसमें पढ़ जाते हैं।
और फिर और एक कारण जो बच्चे बताते हैं कि हमारे घर में माता पिता दोनों नौकरी पे चलते हैं, तो नौकरी में जाते समय उनको अकेलापन महसूस होता है क्योंकि माता पिता अवेलेबल नहीं है घर में, तो उनकी बात को बताने के लिए या उनके मन के दुखों को बांटने में कोई नहीं है क्योंकि बहुत सारे घरों में एक ही बच्चा होता है, तो सिबलिंग्स भी नहीं है, कोई भाई बहन नहीं जिसके साथ भी अपने क्या क्या अपने मन के विचार बांट सके, तो ऐसी अवस्था में वे क्या करते हैं, मित्रों के साथ मिल जाते हैं और ऐसी नशीले पदार्थों का उपयोग करने लगते हैं। तो ये सब कुछ हम कारण ही कर सकते हैं, लेकिन हम अच्छी तरह जानते हैं इसका दुष्परिणाम क्या है। जैसे हमने थोड़ी देर पहले सुना था, कितना हमारा शरीर को बर्बाद करेगा, हम एक बार इसमें पड़ जाते हैं, इसके लत में इसका लत हमें लग जाएगा तो फिर इससे छोड़ कर बाहर आना बहुत मुश्किल होता है। और मैं दो केस स्टडी आपके सामने रखना चाहती हूँ, जो जिन लोगों को मैं बहुत करीब से जानती हूँ। एक मेरा ही एक भतीजा है जो मेरे घर में ही रहता था और वो एक ड्रग एडिक्ट था, लेकिन मुझे बहुत बाद ही पता चल गया कि वो एक ड्रग एडिक्ट, तो मेरे घर में प्री डिग्री पढ़ने के लिए वो आया था और उस समय वो बहुत ही अजीब तरह से व्यवहार करने लगे थे। तो रात में लाइट ऑफ करके एक कुर्सी पर बैठकर इस तरह आगे पीछे करते थे, तो बहुत अजीब सा व्यवहार करते थे और हमें पता नहीं चला क्योंकि वो सिर्फ प्री डिग्री पढ़ने वाला एक लड़का था और हमें पता नहीं था कि उसको क्या हो गया है। और बाथरूम में चलने पर एक अजीब सा क्या है एक स्मेल होता था और मुझे कुछ पता भी नहीं था और मैं प्रेग्नेंट भी थी और मैंने सोचा इसी कारण मुझे यह सब स्मेल बहुत अजीब सा लगता है, लेकिन बाद में मैंने पकड़ लिया, मैंने वो ड्रग्स मैंने खुद देख ली, वो एक गांजा ड्रग्स में सबसे ज्यादा मिलने वाला है गांजा मैंने पंजाब है, वो एक सिगरेट के अंदर डालकर ऐसा रखा हुआ था और मैंने उसे पकड़ लिया और लेकिन वो उसे मारने के लिए तैयार नहीं थे, उसने कहा कि यह सिगरेट है और उसके माँ बाप को हमने बताया, माँ बाप ने भी यह मारने के लिए तैयार नहीं हुए, उन्होंने कहा कि बच्चे हैं कभी तो सिगरेट पी लेंगे, इसमें क्या बात है, इतने इतने बड़े बात तो आप लोग बनाते हैं, ऐसे कहकर हमें क्या हम पर गुस्सा करने लगे। और इसका परिणाम मैं आप लोगों को बताती हूँ, जो प्री डिग्री पास नहीं हुआ वो एडवर्टाइजिंग एजेंसी में काम करने लगे और फिर कुछ ही में शैडो पुलिस उनको पकड़ा गया क्योंकि उनके पास ड्रग्स को बेचना भी उसने शुरू कर दिया, तो ड्रग्स लेने वाले बाद में क्या है ड्रग्स बेचना भी शुरू कर दिए और शैडो पुलिस ने उसको पकड़ लिया और उसका पूरा जीवन बर्बाद हो गया क्योंकि 10 साल तक उसको क्या है उस केस से छुटवा कर नहीं मिली और बाद में क्या हुआ उसका मैरिज नहीं हुआ, उसको अच्छी नौकरी नहीं मिली और उसका सतुष का जीवन बर्बाद हो गया। आज भी वह 44-45 ईयर्स हुआ है, उसका मैरिज भी नहीं हुआ है और आज भी उसको एक अच्छी नौकरी नहीं मिली। और तो बहुत और एक बात मैं बताना चाहती हूँ, वो एक बैंगलोर में आईटी फील्ड में काम करने वाला एक लड़का है और वो भी अपने मित्रों की प्रेरणा से यह ड्रग्स लेना शुरू किया, बहुत सारे पैसे उसके पास क्योंकि वह काम करता है और ड्रग्स लेते लेते अंत में उसको ड्रग्स से क्या है विमोचन नहीं मिल रहा था और एक दिन अपने घर में आकर उसने अपने माँ बाप से यह बात कही कि मैं यह ड्रग्स ले रहा हूँ, लेकिन माँ बाप क्या करें, उसने उसको ट्रीटमेंट करने की कोशिश की लेकिन ट्रीटमेंट सफल नहीं हुआ
और बाद में वो उस लड़के ने खुदकुशी कर ली, सुसाइड कर ली 2 साल पहले। तो ये दो बहुत इस ड्रग्स का दुष्परिणाम है बता रही हूँ। और इससे क्या है, इस ड्रग्स में न पड़ने के लिए आप क्या क्या कर सकते हैं वो भी मैं बताना चाहती हूँ। आपको समझ में आते हैं मैं क्या कर सकते हैं? मेरी विनती है, मेरी प्रार्थना है कि यहाँ बैठे एक भी बच्चे, अगर आप खुद को यह कोई भी प्रेरणा या कोई भी ऐसा नशे के संबंधित क्या है इसे आप पड़ जाए, इसके लत में आप पड़ जाए, तो आप जरूर किसी काउंसलर के पास, जिसको आपको जिस पर आपको विश्वास है उस काउंसलर के पास जाना है और खुलकर अपनी सारी बातें करना है, क्योंकि आप सोचने से भी ज्यादा क्या है दुष्परिणाम है इस नशे का। आप सोच भी नहीं सकते, क्योंकि मैंने कहा एक बहुत अच्छे इंजीनियरिंग ग्रेजुएट ने अगर खुदकुशी कर दी तो आप सोच सकते हैं कि इसकी गंभीरता कितना है। तो आप सब लोग नशे से दूर रहें, यही हम सब के लिए अच्छा है। तो मैं एक बार फिर आप लोगों से प्रार्थना करती हूँ कि इस नशे से दूर रहें। और आज हमारे इस सेमिनार या सेमिनार के सिलसिले में दो बच्चे कुछ बातें करना चाहती हैं, उनको भी मैं आमंत्रित करती हूँ। आप सबको मेरे इस छोटे से विचार जब मैं प्रस्तुत कर रही थी आपने बहुत अच्छी तरह सुन ली, इसके लिए मैं धन्यवाद अदा कर रही हूँ। नमस्कार, कल अंतर्राष्ट्रीय नशा निषेध दिवस था। फिर हर साल 26 जून को दुनिया भर में एक साथ मनाया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य लोगों को नशा और इससे होने वाले कुप्रभाव के प्रति जागरूक करना है। इसे सबसे पहले बार 1989 में मनाया गया था। वही 7 सितंबर 1987 को संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा एक प्रस्ताव पारित किया गया। इस प्रस्ताव में नशीली दवाओं के गैर कानूनी इस्तेमाल और अवैध तस्करी को रोकने के लिए हर साल अंतर्राष्ट्रीय नशा निषेध दिवस मनाने की बात। इस साल की थीम स्वास्थ्य और मानवीय संकटों में मादक द्रव्य चुनौतियों को समाधान है। आइए इसके बारे में सब कुछ जानते हैं। वर्तमान समय में बड़ी संख्या में बड़े और बच्चे नशा करते हैं। आसान शब्दों में कहें तो बच्चों में नशा की लत बढ़ी है। इसके लिए बच्चे सभी प्रकार की नशा का सहारा ले रहे हैं। अज्ञानता के अभाव के चलते उस दलदल में फंसते जा रहे हैं। इससे उनकी सेहत और करियर पर व्यापक प्रभाव पड़ रहा है। खपत अधिक होने से अवैध तस्करी भी जमकर हो रही है। इस मद्देनजर संयुक्त राष्ट्र ने 7 सितंबर 1987 को समाज को नशा मुक्त करने हेतु एक प्रस्ताव पेश किया था। इस प्रस्ताव में 26 जून को अंतर्राष्ट्रीय नशा निषेध दिवस मनाने की बात की गई, जिसे सभी देशों की सर्वसम्मति से पास कर दिया गया। इसके बाद 26 जून 1989 को पहली बार अंतर्राष्ट्रीय नशा निषेध दिवस मनाया गया। उस समय से हर साल 26 जून को मनाया जाता है। इस दिवस का मुख्य उद्देश्य बच्चे को नशा से बचाना है और तस्करी पर प्रतिबंध लगाना है। इससे बच्चों का भविष्य स्वर्णिम रहेगा। इस दुनिया भर में नशा के खिलाफ जागरूकता अभियान चलाना जाता है, जिसमें लोगों को नशा से होने वाले नुकसान से अवगत कराया जाता है। भारत में भी नशा और अवैध तस्करी को रोकने के लिए सख्त कानून है। हालांकि लोगों को जागरूक होने की जरूरत है, बिना सहयोग से यह संभव नहीं है। इसके लिए अंतर्राष्ट्रीय नशा निषेध दिवस के अवसर पर आसपास